आखिर मुझे भी अपने लिए एक जिम बैग मंगाना ही पड़ गया। तो राम राम मित्रों, आज हमारा बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन सीरीज का डे 3। तो सुबह सुबह वर्कआउट सेशन कंप्लीट करने के बाद रेडी शेडी होके मैं सीधा निकल जाता हूँ अपनी कोचिंग की ओर। फिर अपनी कोचिंग निपटा के रैपिडो पकड़ के मैं सीधा घर पे आ जाता हूँ और अपने लिए गर्मा गर्म दूध वाली कॉफी बनाता हूँ। और मैं अपनी कॉफी निपटा ही रहा होता हूँ कि तभी मेरा एक पार्सल आ जाता है, जिसको खोल के निकलता है अंदर से ये बोर्ड फिट का जिम बैग और साथ में रिस्ट सपोर्टर और ये शेकर भी। भाई अब तुम्हारा भाई भी जाया करेगा एस्थेटिक बन के जिम में। जिम बैग देखने के बाद मुझे भूख लग जाती है, तो मैं खाना खा के चला जाता हूँ सीधे सुत्ती मारने। चलो ठीक है, बाय बाय।